भैया अगले 3 महीने में बिहार से सारे माफियाओं को भगा दूंगा। अरे भैया ये हम नहीं बोल रहे हैं, ये बोल रहे हैं सम्राट चौधरी जी। आपको ये बयान तो याद ही होगा, जब सम्राट चौधरी जी नए नए गृह मंत्री बने थे तो बोले थे कि बिहार से सारे माफियाओं को, जो जमीन माफिया है, जो बालू माफिया है, जो शराब माफिया है, उसको बिहार से मैं भगा के रहूंगा। इसी के तहत जो है सम्राट चौधरी की टीम ने, सम्राट चौधरी के मंत्रालय ने 400 लोगों की लिस्ट बनाई और नए 1200 लोगों की और लिस्ट बनाई। मतलब कुल मिलाकर 1600 लोगों की लिस्ट बन गई है। उसमें से 20 लोगों के खिलाफ जांच होके ईडी के पास प्रस्ताव भेज दिया है कि ईडी साहब अब आइए, अब इन 20 लोगों का जो है संपत्ति को जब्त कीजिए। और अब बोल रहे हैं कि अगले 3 महीने में सारे माफियाओं को बिहार से मैं भगा के रहूंगा।